तो इसके साथ सभी लोग वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज मैं आपको अपना टॉयज कलेक्शन दिखाने लगा। तो ये देखें, तो ये सबसे पहले जी वैगन खड़ी है, पे गाड़ी खड़ी है, ये आईपीएल टावर है, ये बुगाटी है, ये ऊपर वाला पोर्शन है हमारा, ये दरमियाना पोर्शन आ गया। देखें साइबर ट्रक, बुगाटी, ये आ गई हमारी मर्सिडीज। तो ये नीचे का आ गया हिस्सा, ये देखेगा BMW खड़ी है, वो F1 खड़ी है कार, ये सुपर M के 5 खड़ी है,